नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में हम आपके घर में छुपी आयुर्वेदिक औषधि युक्त चाय से किसी भी तरह की खांसी को ठीक करने के चमत्कारी उपयोगों के बारे में चर्चा करेंगे। आप में से बहुत से साथियों ने इन घरेलू औषधियों के विभिन्न प्रयोग किए होंगे, लेकिन बहुत से कम लोग इनके खांसी ठीक करने के सही उपयोग जानते होंगे। अभी हम इन औषधियों का खांसी के लिए उपयोग जानेंगे। अन्य उपयोगों के बारे में किसी दूसरे वीडियो में विस्तार से चर्चा करेंगे। जी हाँ साथियों, मैं कोरोना खांसी, पुरानी खांसी व कफ को जड़ से खत्म करने वाली औषधीय चाय की बात कर रहा हूँ। इन चमत्कारी औषधियों में हमने तुलसी, लौंग, अदरक, काली मिर्च, दालचीनी, नींबू व शहद को शामिल किया है। जानते हैं इनके मुख्य लाभ, गुण व उपयोगों के बारे में। साथियों, शुरू करते हैं तुलसी से। तुलसी में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण हमें किसी भी तरह के फ्लू के खतरे से दूर रखते हैं। साथियों, अदरक में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो हमारी सांस की नली को साफ कर टॉक्सिन व कफ बाहर करने में मदद करते हैं। लौंग के एंटी फंगल गुण हमें रोग प्रतिरोधक शक्ति के साथ सर्दी, खांसी जैसी अनेक बीमारियों से बचाते हैं। काली मिर्च में मौजूद जीवाणुरोधक गुण सर्दी, खांसी व छाती में जमाव को रोकने के साथ एलर्जी आदि से बचाव करते हैं। दालचीनी के एंटीऑक्सीडेंट गुण हमारे रक्त की कोलेस्ट्रॉल स्तर को कम कर थक्का बढ़ने से रोकते हैं। नींबू में एंटीवायरल गुण व विटामिन सी शरीर की कोशिकाओं को ठीक रखते हैं एवं रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाते हैं। शहद की बात करें तो आयुर्वेद का अमृत होता है, जिसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण विभिन्न रोगाणुओं को खत्म करते हैं व गले के लिए रामबाण है। साथियों, इन आयुर्वेदिक औषधियों का खांसी के लिए चाय बनाने में विधि के लिए हम चाय के भगोने में 2 लोगों के लिए 1 गिलास पानी लेंगे, आधा चम्मच चाय पत्ती मिलाएंगे, तुलसी पत्तर 3 से 5, अदरक आधा इंच का टुकड़ा, लौंग 2-3, 4-5 काली मिर्च, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा कूटकर इस पानी में मिलाएंगे एवं आधा नींबू का रस इसमें मिलाएंगे। जिस भाई को खांसी में या कफ में ज्यादा प्रॉब्लम है, वो इस उबलती हुई औषधीय चाय की स्टीम ले, जिससे उनकी छाती में जमा कफ और खांसी में काफी राहत मिलेगी। उसके बाद में बचा हुआ आधा नींबू का रस इसमें और मिलाएं व 3 से 4 शहद की चम्मच इसमें ऐड करें और इसको उतार कर पात्र में छान लें और जैसे चाय का सेवन करते हैं उसी तरह से आपको इसका सेवन सिप करते हुए करना है। दोस्तों, 1 सप्ताह तक प्रतिदिन इस चाय का सेवन करने के बाद में आप देखेंगे आपकी खांसी व कफ का दूर दूर तक नामो निशान तक नहीं होगा। इस चाय का लाभ उठाने के लिए आप अभी इसका उपयोग करके देखें। आशा है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक, कमेंट व शेयर अवश्य करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। आप सबका मेरे से जुड़ने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय आयुर्वेद।